तो आज मिर्जापुर की फेमस जलप्रपात वेल्डम फॉल आने का मौका मिल ही गया। बारिश का मौसम चल रहा है और बहुत दिनों से हम मिर्जापुर के पहाड़ियों में घूमने की सोच रहे थे, तो आज हमें वो अवसर मिल ही गया। रास्ते में हमने बीएचयू का सेकंड कैंपस भी देख लिया। सिर्फ देखे ही नहीं, अंदर घुस के देखे। ये कैंपस 2700 एकड़ में फैला हुआ है। फिर आया अपना मेन डेस्टिनेशन, और साथ में दोस्त हो और पागलपंती ना हो, ऐसा हमारे ग्रुप में नहीं होता। ये हमारा बचपन का दोस्त कुरकुरे ही सेल करने लगा और अंकल ने कुरकुरे ले भी ली। यहाँ से वाटरफॉल का कितना मस्त व्यू आ रहा है और ये सब तो ठूस ठूस कर व्यू का आनंद ले रहे हैं। वैसे यहाँ की सौंदर्यता बारिशों में और बढ़ जाती है। पानी में उतरने का मन तो करा था, लेकिन यहाँ इतनी फिसलन है कि एक बार गिरोगे तो सीधा खाई में ही रुकोगे। लेकिन ऊपर ऊपर से ही हमने खूब मजे लिए। तभी अचानक बारिश स्टार्ट हो गई। हम लोगों ने भाग के पहाड़ के नीचे से रड़ लिया और कुछ ही टाइम में बारिश से राहत तो मिली, लेकिन अब हमें यहाँ से निकलना होगा क्योंकि हमें अभी टांडा फॉल भी जाना है। टांडा फॉल की वीडियो आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाएंगे। राधे राधे।